दोस्तों आज हम रिपेयर करेंगे गिज़मोर कंपनी के इस ब्लूटूथ स्पीकर को। इस स्पीकर में प्रॉब्लम ये है कि इसमें साउंड के साथ एक क्रैकिंग साउंड भी आ रहा है। देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ चला के। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अशोक और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल अशोक का टेक। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए करते हैं इसको ओपन। दोस्तों पहली नजर में ये फॉल्ट ऐसा लगता है जैसे स्पीकर के कनेक्टर कहीं से लूज हो या स्पीकर के अंदर से कोई लूजिंग हो। कई बार स्पीकर के कनेक्शन लूज होने पर भी सेम इसी तरह का फॉल्ट आता है। तो सबसे पहले हम इन कनेक्टर को दबाकर देख लेते हैं कहीं ये लूज तो नहीं है। नहीं, यहाँ पर हमने सभी कनेक्टर को दबा दबा के देख लिया है, कोई लूजिंग नहीं है, फॉल्ट बिल्कुल वैसा का वैसा है। हो सकता है स्पीकर खराब हो, तो हम दोनों स्पीकर को हटा के उनमें से एक एक स्पीकर को लगाकर देखेंगे, क्योंकि दोनों स्पीकर के एक साथ खराब हो जाने के चांस बहुत कम होते हैं। देखिए हमने दोनों स्पीकर को एक एक करके लगा के देख लिया और दोनों आउटपुट पे लगा के देख लिया है। तो इसका मतलब स्पीकर भी हमारा ठीक है और दोनों साउंड आउटपुट सर्किट भी ठीक है। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको वो तरीका बता रहा हूँ जो हम मैकेनिक्स यूज करते हैं इस तरह की प्रॉब्लम्स के लिए, जिसमें स्पष्ट तौर पे ये नहीं कहा जा सकता है कि ये किस सेक्शन की प्रॉब्लम है। जैसे कि ये प्रॉब्लम, इस तरह की प्रॉब्लम स्पीकर के कनेक्शन लूज होने पर भी होती है, ऑडियो आउटपुट सेक्शन के भी हो सकती है, सप्लाई सेक्शन की वजह से भी ऐसी प्रॉब्लम आती है और प्री ऑडियो यानी ब्लूटूथ सर्किट की वजह से भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। तो ऐसे में हम ऐसे ही एक एक सेक्शन को क्लियर करते हुए आगे बढ़ते हैं और आखिरकार उस सेक्शन तक पहुंच ही जाते हैं जिसमें प्रॉब्लम होती है। जैसे हमने कनेक्शन को चेक किया कि वो लूज तो नहीं है, इसमें दो स्पीकर लगे हैं, दो ऑडियो आउटपुट सर्किट है, तो हमने दोनों को अलग अलग लगा के देखा और एक दूसरे में भी लगा के देखा। तो इससे हमारा ये क्लियर हो गया कि स्पीकर दोनों ठीक है और साउंड आउटपुट सर्किट भी ठीक है। अब बचे ब्लूटूथ सेक्शन और सप्लाई सेक्शन। तो पहले हम सप्लाई सेक्शन को चेक करेंगे, अगर प्रॉब्लम वहां नहीं मिली तो फिर ब्लूटूथ सेक्शन को चेक करेंगे। इसके लिए दोस्तों हमें सप्लाई सेक्शन के सभी सप्लाईयों को चेक करना होगा। दोस्तों यहाँ पर एक 5 वोल्ट का बूस्ट सर्किट यूज किया गया है। वो इसलिए जब हाई साउंड करने पर वोल्टेज ड्रॉप होती है वो ना हो और वो इक्वल 5 वोल्ट बनी रहे, उसके लिए बूस्ट सर्किट यूज किया गया है। तो सबसे पहले हम इस सर्किट के आउटपुट पर देखते हैं कि ये पूरे सर्किट को कितनी वोल्ट दे रहा है। ये देखिए दोस्तों यहाँ पर 5 वोल्ट है, लेकिन ये बीट्स के साथ कम ज्यादा हो रहे हैं, जबकि ऐसा नहीं होना चाहिए। बूस्ट सर्किट का काम ही यही है कि जब बीट्स के टाइम पे वोल्टेज ड्रॉप हो तो उसको इक्वल बनाए रखे 5 वोल्ट पे। दोस्तों हो सकता है बूस्ट सर्किट खराब हो, लेकिन इस नतीजे पर पहुंचने से पहले हम इसकी इनपुट सप्लाई और बैटरी के सप्लाई ये सब और चेक कर लेते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम बैटरी के कनेक्टर पर वोल्टेज चेक करते हैं कि बैटरी से हमें कितने वोल्ट मिल रहे हैं। ये वोल्टेज भी अप और डाउन हो रही है। अब बूस्ट सर्किट के इनपुट पॉइंट पर देखते हैं, ये भी साउंड के साथ अप और डाउन हो रही है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर वोल्टेज में कुछ अंतर है। ये देखिए ये बैटरी के वोल्टेज है जो कम होने पर भी 3.85 वोल्ट तक जा रहे हैं, और ये है बूस्ट सर्किट के इनपुट पॉइंट की सप्लाई जो डाउन होने पर 3.55 वोल्ट तक जा रही है। देखिए मैं इस साइड से समझाता हूँ। देखिए ये बैटरी से जो वोल्टेज हमें मिल रहे हैं ये मिनिमम 3.89 तक हैं। यहाँ से ये गए स्विच की पिन नंबर 1 पर और पिन नंबर 2 से आउट हो रहे हैं। तो पिन नंबर 2 को देख लेते हैं, ये 3.42 तक डाउन हो रहे हैं, जो कि नहीं होना चाहिए। जितनी वोल्टेज हम पिन नंबर 1 पर देंगे उतनी ही वोल्टेज हमें पिन नंबर 2 पर मिलनी चाहिए। इसका मतलब है स्विच में प्रॉब्लम हो सकती है। तो हम इसके दोनों पिनों को चिमटी से शॉर्ट करके देखते हैं।
जी हाँ दोस्तों, प्रॉब्लम यहीं से है। ये देखिए, जैसे ही हम चिमटे से दोनों पिनों को शॉर्ट करते हैं, साउंड सही आने लगता है। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि ये प्रॉब्लम हर स्पीकर में सेम यहीं से होने की वजह से, मतलब स्विच के खराब होने की वजह से भी हर स्पीकर में अलग अलग तरीके से शो होगी। जैसे कि अगर आपके ब्लूटूथ स्पीकर में बूस्ट सर्किट नहीं है और प्रॉब्लम सेम यही है स्विच की वजह से, तो आपका क्या होगा, जैसे कोई हाई बीट्स आएगी आपका स्पीकर ऑफ हो जाएगा और फिर से स्टार्ट हो जाएगा, मतलब रीस्टार्ट की प्रॉब्लम शो होगी। जैसे ही साउंड लेवल आप बढ़ाएंगे, बहुत स्लो साउंड बजाएंगे तो शायद कुछ ना दिक्कत आए, लेकिन जैसे ही आप साउंड लेवल बढ़ाएंगे तो वो ऑफ हो जाएगा और फिर से ऑन हो जाएगा, क्योंकि मैनुअल स्विच है और वो ऑन पोजीशन में, तो फिर से स्टार्ट हो जाएगा अपने आप। तो उसको आप रीस्टार्ट के उसमें भी देख सकते हैं। जैसे आपके स्पीकर में प्रॉब्लम है कि वॉल्यूम बढ़ाने से आपका स्विच ऑफ हो रहा है, तो उस केस में भी आप इस चीज को करके देख सकते हैं, अपने स्विच के दोनों पिनों को शॉर्ट करके देख सकते हैं। तो ये स्विच तो खराब है, ये क्लियर हो गया, अब हमें इसको बदलना पड़ेगा। तो दोस्तों आपने देखा होगा कि ब्लूटूथ स्पीकर सर्किट में ये टाइनी से छोटे छोटे स्विच लगे होते हैं, ये जल्दी से मिलते तो है नहीं बाहर से। तो इसके जगह आप कोई भी ऑन ऑफ स्विच यूज कर सकते हैं। जैसे ये देखिए, कई तरह के स्विचेस यहाँ पे हैं, इनमें से कोई भी स्विच सिंपली ऑन ऑफ के लिए लगाना है तो आप कोई भी स्विच यूज कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे मैं ये ले लेता हूँ, इसमें एक तो इसकी नोब जो है ज्यादा बाहर नहीं निकलती है, बिल्कुल बॉडी के सरफेस के लेवल में ही रहती है। प्लस मुझे सिर्फ एक ही होल करना पड़ेगा, और राउंडेड होल जो करना आसान है। अगर मान लो इस तरह का स्विच मैं यूज करता हूँ तो उसमें मुझे इसके शेप की कटिंग करनी पड़ेगी, उसमें काफी टाइम लगेगा। और इस तरह का अगर मैं स्विच लगाता हूँ तो इसकी नोब काफी बाहर निकलती है। वैसे लगाने को लगा भी सकते हो आप, लेकिन मैं ये सिलेक्ट कर रहा हूँ, इस स्विच को लगाना है। अब बात आती है स्पेस की, कि इस स्पीकर में ये स्विच लगाया कहाँ पे जाए। दोस्तों सभी ब्लूटूथ स्पीकर में दो सेक्शन होते हैं। एक होता है साउंड सेक्शन, जो ये वाला देखिए, ये जो चैम्बर है ये साउंड सेक्शन है। अक्सर इसी में थोड़ा स्पेस होता है तो बैटरी भी हम इसी में लगा देते हैं। और ये होता है पूरा का पूरा एयर टाइट, इसमें से सिर्फ ये वायर्स बाहर आती हैं। और फिर एक सेक्शन होता है ये कंट्रोल सेक्शन। अब कंट्रोल सेक्शन को तो एयर टाइट किया नहीं जा सकता, क्योंकि वहां पे नोब्स भी हैं, पीछे शॉकेट्स भी लगे हुए हैं, तो वो तो एयर टाइट हो नहीं सकता। इसीलिए इस सेक्शन को साउंड सेक्शन से अलग कर लेते हैं, क्योंकि साउंड सेक्शन का एयर टाइट होना बहुत जरूरी है, नहीं तो बेस के साथ स्पीकर के फड़फड़ाने की आवाज आएगी। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि अब ये स्विच तो इतना बड़ा है कि इस कंट्रोल सेक्शन में तो कहीं भी सेट नहीं हो सकता। ये लगाना तो हमें साउंड सेक्शन में ही पड़ेगा। तो लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन स्विच लगाने के बाद हमें उसको पूरी तरह से एयर टाइट करना होगा, जैसा कि उस चैम्बर में होता ही है कि एयर टाइट होना उसका जरूरी है। तो चलिए, यहाँ पे ये जगह मुझे थोड़ी सूटेबल लग रही है, यहाँ पे मैं इस स्विच को लगा देता हूँ। इस स्विच को लगाने के बाद दोस्तों आपको देखना है इसके साइड में कोई भी ऐसा गैप खाली ना बचे जिसमें से हवा पास हो सके। अगर ऐसा बचता है तो आप वो हॉट ग्लू चारों तरफ इसके लगा के और इसको सील कर दीजिए। जैसे कि आपने बहुत सारे होम थिएटर्स में देखा होगा, जहां भी ऑन ऑफ स्विच लगता है या स्पीकर कनेक्टर लगते हैं, उसके बाद वहां पे हॉट ग्लू से उसको पूरा कवर कर देते हैं ताकि वो एयर टाइट हो जाए। अब इस स्विच के कनेक्शन हम उसी होल से निकालकर कंट्रोल चैम्बर में ले आएंगे जहां से स्पीकर के और बैटरी के कनेक्शन आए हुए हैं। उसके बाद ये जो पुराना स्विच है, आप चाहो तो इसको हटा भी सकते हो, लेकिन अब यहाँ पे तो कुछ लगेगा नहीं, तो आप इसको लगा रहने दो और इस स्विच के कनेक्शन इसी स्विच के पैरेलल में कर दो। आप इस स्विच को यूज नहीं करना, इस वाले स्विच को यूज करना है, बस सिंपल है। इसको ऑफ पोजीशन में छोड़ देंगे। आप चाहो तो इसको हटा दीजिए, फिर वो होल खाली रहेगा, वो भी अच्छा नहीं लगेगा। तो मैं इस स्विच को यहीं पे छोड़ देता हूँ।
चलिए अब सारे गैप अच्छे से फिल हो गए हैं। अब स्पीकर को बंद कर देते हैं और देखते हैं इसका फॉल्ट तो खैर सही हो ही गया और साउंड क्वालिटी में कोई अंतर तो नहीं आया है। नहीं दोस्तों, कोई अंतर नहीं आया, साउंड बिल्कुल वैसा ही आ रहा है, ना कोई किसी तरह की फड़फड़ाने की आवाज़ है और क्रैकिंग साउंड भी अब बंद हो गया है। अब इसका साउंड एकदम परफेक्ट आ रहा है। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसको अपने फेसबुक पेज पर और व्हाट्सएप पर शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन भी जरूर दबा लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। दोस्तों ब्लूटूथ स्पीकर के पार्ट्स या कोई भी कंपोनेंट खरीदने के लिए मैंने कुछ लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, आप उनका यूज कर सकते हैं। मेरा खुद का एक ऑनलाइन स्टोर है, उस पे भी लगभग सभी कंपोनेंट्स मैंने डाले हुए हैं, आप वहां से भी परचेज कर सकते हो। अच्छा दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो में आपसे फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।